अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम आए हैं आपके साथ अपनी जो है नई न्यूज़ नए रिव्यू के साथ। और आज का हमारा प्रोडक्ट है सैमसंग गैलेक्सी S10 जी। ये मार्केट में आ चुका है। हम इसकी प्राइस आपके साथ शेयर करने लगे हैं और इसके रिव्यूज़ भी आपके साथ शेयर करेंगे। हम आपको बताएंगे कि आपको ये फ़ोन क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं। लेकिन सबसे पहले हमारा सब्सक्राइब जो है चैनल कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज़ हैं सबसे पहले आप तक पहुँच सके और आपको जो है सबसे पहले जो है ये पता लग सके कि कौन सा नया फ़ोन आया है और क्या फ़ीचर्स हैं इसके। तो शुरू करते हैं। S10 प्लस और S10 के साथ S10e भी तीनों फ़ोन्स जो है अनाउंस किए गए थे और एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ये फ़ोन्स बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे इनके फ़ीचर्स होंगे। लेकिन इन्होंने जो है आवाम को डिसअपॉइंट किया है, इसलिए कि जो है इनकी प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हैं। बहुत इसमें कोई दुनिया के बाहर के कोई फ़ीचर्स नहीं है, लेकिन प्राइस काफ़ी ज़्यादा इन्होंने रखी हुई है। दैट मेक्स इट लोअर इन कंज्यूमर्स टू गेट दिस फ़ोन, क्योंकि हर कोई इतना महंगा फ़ोन अफोर्ड नहीं कर सकता। जब बात करते हैं मिड रेंज की फ़ोन्स की, तो उसमें इतने अच्छे फ़ीचर्स होते हैं कि कोई भी मुश्किल से इतना महंगा फ़ोन ऑप्ट क्यों करे। प्राइस है इसकी 1,65,000 पाकिस्तानी रुपीज़। पहले की बात कर की जाती थी तो जो है फ़ीचर्स अच्छे होते थे, कैमरा रिजल्ट इतने अच्छे ज़बरदस्त होते थे। सिर्फ बिल्ट इन बढ़ाने से जो है फ़ोन की कीमत नहीं बढ़ जाती है, क्योंकि आजकल के वक्त में जो है माइक्रो SD कार्ड लेना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हर कोई जो है ये ले सकता है और इसे अवेल कर सकता है। तो सिर्फ माइक्रो SD कार्ड लगाने की बदौलत कोई भी इतना महंगा फ़ोन लेना जो है कोई बेवकूफ़ी नहीं करेगा। इसके अंदर कोई ख़ासियत ये है कि 128 GB इसकी बिल्ट इन है, 6.1 इंचेस डिस्प्ले स्क्रीन है इसका। ये तो आम हमें जो है हवावे वीवो इतने अच्छे फ़ोन आ चुके हैं मिड रेंज के, जो इस फ़ोन को कंपटीशन देने के लिए काफ़ी हैं। बात करते हैं इसके फ़ीचर्स की, तो एंड्रॉयड 9.0 पाई को ये सपोर्ट करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम है इसका, वेट इसका 157 ग्राम है। कलर्स इसमें अवेलेबल हैं प्रिज्म वाइट, प्रिज्म ब्लैक, प्रिज्म ग्रीन, प्रिज्म ब्लू, कैनरी येलो, फ्लेमिंगो पिंक। कलर्स आर यूनिक बट प्राइस इज वे हाई। टेक्नोलॉजी सुपर एमोलेड कैपेसिटिव टच स्क्रीन, 16 mm कलर्स, मल्टी टच, साइज 6.1 इंचेस, जस्ट एज ऑर्डिनरी वन। इवन सैमसंग के मिड रेंज फ़ोन्स बहुत अच्छे जो है एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं कि वो आएंगे मार्केट में और वो बहुत अच्छा कंपटीशन देने वाले हैं। बिल्ट इन इसकी 128 GB बिल्ट इन है, 8 GB रैम है, माइक्रो SD कार्ड को सपोर्ट करता है, दैट इज़ 5.2 GB। डुअल सिम फ़ोन है। कैमरा मीन इसका जो है ट्रिपल कैमरा है, दैट इज़ 12 मेगापिक्सल with 12 megapixel and 16 megapixel with LED flash, 2-time optical zoom, OIS, geotagging, simultaneous 4K video, 9MP image recording, touch focus, smile face detection, auto HDR panorama video। अगर तो इनकी प्राइस उन्होंने जो है मिडिल रेंज रखी होती या हाई देन मिड रेंज रखी होती, तब भी ये फ़ोन कोई लेने के बारे में सोच सकता होता। लेकिन इतने अच्छे ऑप्शंस होने के बावजूद जो है कोई अगर तो ये बेवकूफ़ी करता है तो पता नहीं, अल्लाह ही हाफिज़ है। फ्रंट कैमरा इसका 10 मेगापिक्सल है। कनेक्टिविटी में वही सब नॉर्मल है, WLAN, ब्लूटूथ, GPS, USB, NFC डेटा। और रहा बाकी इसकी बैटरी की बात करते हैं तो बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है, दैट इज़ 3400 mAh। प्राइस कहाँ और बैटरी कहाँ, बहुत डिसअपॉइंटिंग इन्होंने जो है मॉडल्स निकाले हैं और प्राइस इंट्रोड्यूस की है, जिसकी वजह से जो है बहुत डिसअपॉइंटमेंट जो है पाई जा रही है कंज्यूमर्स में। और काफ़ी ज़्यादा जो है लोग रिव्यूज़ के बारे में देने में जो है नेगेटिव जो है अपने रिव्यूज़ शेयर कर रहे हैं। उम्मीद है सैमसंग वालों को ये बात समझ आ जाए और वो जो है
नॉर्मल रेंज, मिड रेंज या हायर दैन मिड रेंज, लेकिन एक्सट्रीम हायर तो बहुत ही कोई बेवकूफ़ी है। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारे रिव्यूज़ आपके जो है काम आएंगे मोबाइल सेलेक्शन में। हमारी वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्द से जल्द, और मिलते हैं आपसे अपने नए अगले प्रोडक्ट रिव्यू के साथ, नई खबर के साथ। इजाज़त दीजिए हमें। अल्लाह हाफ़िज़।